नमस्ते। प्रैक्टिकल गुरु चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। बाइक मैकेनिक ट्रेनिंग में आपका हार्दिक स्वागत है। आज आपको बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। जो हमारी बाइक रहती है उसके अंदर ब्रेक प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहे, उसके क्या कारण रहते हैं। देखो, ब्रेक का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है किसी भी बाइक के लिए या गाड़ी के लिए। यदि ब्रेक प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेंगे तो एक्सीडेंट की ज़्यादा संभावना होती है। तो जो ब्रेक प्रॉपर काम नहीं कर रहे हैं उसके दो रीजन रहते हैं। तो मैं आपको ये ट्रेनिंग मैनुअल है, देखो ट्रेनिंग मैनुअल के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ, पॉइंट बता रहा हूँ। ये पॉइंट आप लिखोगे, आप मैकेनिक भाई हो, यदि आपको इसके बारे में जानकारी होगी तो आप अच्छे से काम कर सकते हो। तो ब्रेकिंग सिस्टम दो टाइप की होती है, एक तो रहती है पुअर ब्रेकिंग, दूसरी रहती है स्पॉन्जी ब्रेकिंग। तो पुअर ब्रेकिंग के क्या कारण रहता है, दूसरा नंबर रहता है स्पॉन्जी ब्रेकिंग के क्या कारण रहते हैं, तो मैं आपको बिल्कुल बारी बारी से बताऊंगा, तो आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक समझना। तो सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ पुअर ब्रेकिंग, यानी ब्रेक सही ढंग से काम नहीं कर रहा है। तो किसी भी गाड़ी में दो तरीके के ब्रेक रहते हैं, एक डिस्क ब्रेक रहता है, दूसरा रहता है ड्रम ब्रेक। जो डिस्क ब्रेक रहता है उसके बारे में आज आपको बता रहा हूँ। ये गाड़ी डिस्क ब्रेक वाली नहीं है, इसलिए मैं आपको पॉइंट बिल्कुल बता रहा हूँ। आप इस पॉइंट के अनुसार काम करोगे तो आपको बिल्कुल सही ढंग से आप उसके अंदर काम कर सकते हो। ये ड्रम ब्रेक। तो पहला रहता है डिस्क ब्रेक का पहला पॉइंट रहता है ग्लोजी ब्रेक पैड। जो ड्रम डिस्क ब्रेक रहते हैं उसके अंदर के जो पेड लगे रहते हैं वो ग्लोजी हो गए, गीले हो गए, ऑयल आ गया, उसकी वजह से प्रॉपर तरीके से ये काम नहीं करेंगे, तो उनको बदलना पड़ेगा। दूसरा रहता है बर्न आउट ब्रेक पैड। यदि ब्रेक पैड खराब हो गया, घिस गया, तो आपको फिर उनको बदलना पड़ेगा। इसके बाद रहता है बर्न आउट ब्रेक डिस्क। जो डिस्क ब्रेक रहती है, डिस्क रहती है, यदि वो खराब हो गई, एक सर्विस लिमिट सेट से कम हो गई तो ब्रेक नहीं लगेंगे। यदि इनके अंदर कोई प्रॉब्लम हो गई तो आप उसको अच्छे से साफ करके लगा सकते हो और चेक कर सकते हैं। जो मैं रीजन बता रहा हूँ। अब सबसे बड़ा रीजन रहता है लीकेज ऑफ ब्रेक फ्लूइड एट मास्टर सिलेंडर इन द होस पाइप एट द सिलेंडर असेंबली। जो सिलेंडर जो असेंबली रहती है उसके अंदर जो होस पाइप रखा रहता है, यदि उसके अंदर से ब्रेक फ्लूइड निकल गया तो ब्रेक कभी भी काम में नहीं आ सकता। या मास्टर सिलेंडर के नीचे से ब्रेक निकल गया तो काम नहीं आया। या हो सकता है ब्रेक का जो फ्लूइड है उसका लेवल कम हो गया, मैक्सिमम और मिनिमम लेवल से नीचे हो गया, तो ब्रेक प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेंगे। ये पुअर ब्रेकिंग है डिस्क ब्रेक में। अब मैं आपको बता रहा हूँ ड्रम ब्रेक। जो ड्रम ब्रेक हमारी जो गाड़ी रहती है उसके अंदर जो ड्रम ब्रेक लगे रहते हैं उसके क्या कारण रहते हैं। स्टिकी ब्रेक पेडल एंड ब्रेक लीवर। जो ब्रेक पेडल है और ब्रेक लीवर यदि वो जाम हो गए तो उसकी वजह से ये ब्रेक नहीं लगेगा। तो उसको आपको बिल्कुल क्या करना है, फ्री करना है, मेक इट फ्री। इसको अच्छे से फ्री करना, तभी ये काम करेगा। दूसरा रहता है एक्सेसिव प्ले इन ब्रेक लीवर पेडल। जो ब्रेक लीवर पेडल है, ये आपको दिख रहा है, ये ब्रेक लीवर प्ले, इसके बीच में यदि ज्यादा गैप हो गया, गैप ज्यादा बढ़ जाएगा तो ये प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेगा। तो आपको इसको करेक्ट करना है, बराबर प्ले रखना है। तीसरा रहता है ऑयल इन ग्रेसी ब्रेक शू के अंदर यदि ऑयल आ गया उसकी वजह से फिर ब्रेक काम नहीं करेंगे, तो उसको ड्रम को साफ करना पड़ेगा, ब्रेक पैड को साफ करना पड़ेगा, थोड़ा सा घिसना पड़ेगा, आपको ये काम करना पड़ेगा। ग्लोजी ब्रेक शू, बर्म आउट ब्रेक शू। यदि ब्रेक शू खराब हो गए फिर तो आपको बिल्कुल बदलना ही पड़ेगा, इसका कोई वो नहीं है। बर्म आउट ब्रेक ड्रम है, यदि वो खराब हो गया, घिस गया, उसकी वजह से भी ब्रेक प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेंगे। टू रिटार्ड फिटमेंट ऑफ लीवर एंड ब्रेक कैम। जो ब्रेक लीवर रहता है और ब्रेक कैम रहता है, यदि उसका फिटमेंट प्रॉपर तरीके से नहीं हुए, ब्रेक पेडल और कैम का लीवर का पोजीशन सही ढंग से नहीं है, तो ब्रेक प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेंगे। तो आप जब भी सर्विस कराने जाओ या आप सर्विस कर रहे हो तो आप अच्छे से मेंटेन करो, अच्छे से देखो और प्रॉपर तरीके से उनका फिटमेंट करो, तो ये आपके लिए काफी फायदेमंद रहेगा। ये बता रहा हूँ आपका पुअर ब्रेकिंग का। दूसरा नंबर का मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ, वो रहेगा आपका स्पॉन्जी ब्रेकिंग। यानी ब्रेक प्रॉपर तरीके से सही है, सब चीज सही है, लेकिन उसके अंदर कोई कमी है, उसकी वजह से ब्रेक काम नहीं कर रहा है। ब्रेक पैड आपके अच्छे हैं, ब्रेक शू आपके अच्छे हैं, लेकिन तब भी काम नहीं कर रहा है, उसका क्या कारण रहता है। तो पहला कारण मैं आपको बता रहा हूँ डिस्क ब्रेक का, इसके बाद बताऊंगा ड्रम ब्रेक का। पहला रहेगा डिस्क ब्रेक का एयर इन हाइड्रोलिक सिस्टम। जो डिस्क ब्रेक रहते हैं उसके अंदर पूरा मास्टर सिलेंडर, होस पाइप, कैपिलरी, तो उसके अंदर यदि होस पाइप के अंदर एयर आ गया तो वो कभी काम नहीं करेगा, तो आपको एयर ब्लीडिंग करना पड़ेगा, एयर को निकालना पड़ेगा, इसकी वजह से वो प्रॉपर काम करेंगे। दूसरा रहता है लीकेज ऑफ हाइड्रोलिक सिस्टम। यदि हाइड्रोलिक सिस्टम लीकेज है, कहीं से भी कुछ लीकेज होगा, उसकी वजह से फिर ये काम करना बंद करेगा, तो लीकेज को आपको हटाना पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद रहता है आपका लो हाइड्रोलिक फ्लूइड लेवल इन द मास्टर सिलेंडर। जो मास्टर सिलेंडर यहाँ पर लगा रहता है उसका एक लेवल रहता है, मैक्सिमम लेवल और मिनिमम लेवल।
मिनिमम लेवल से भी नीचे यदि ब्रेक फ्लूइड कम हो गया तो फिर ब्रेक काम करना बंद कर देगा। तो आपको क्या करना है, मास्टर सिलेंडर को खोलना है, ब्रेक फ्लूइड उसमें डालना है, लेवल को बराबर करना है, तो फिर आपका काम करना चालू कर देगा। इसके बाद बर्न आउट मास्टर सिलेंडर पिस्टन केप। जो मास्टर सिलेंडर का पिस्टन का जो केप रहता है यदि वो खराब हो गया तो वो पिस्टन मूव भी नहीं करेगा, तो काम नहीं करेगा। तो उसको आपको देखना, चेक करना, यदि खराब होगा तो बदलना है या फिर उसकी ओरिंग को आपको रिप्लेस करना है। इसके बाद रहता है बर्न आउट कैलिपर पिस्टन सील। यदि पिस्टन सील खराब हो गई है तो उसको फिर बदलना है। ओरिंग लगी रहती है, पिस्टन सील लगी रहती है, यदि वो खराब हो गई तो। अब इंपॉर्टेंट और रहता है इफ रियल लेफ्ट हैंड कैलिपर इज नॉट स्लाइडिंग। जो लेफ्ट हैंड साइड की कैलिपर रहती है वो खिसक नहीं रही, जाम हो रही है, उसकी वजह से भी फिर ये प्रॉपर तरीके से ब्रेक काम नहीं कर रहा है। ये मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ ये डिस्क ब्रेक के। अब मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ ड्रम ब्रेक के। अब ये ड्रम ब्रेक में ये काम नहीं कर रहा, क्या कारण रहता है, ब्रेक ड्रम रन आउट। जो ब्रेक ड्रम है वो धीरे धीरे बियर एंड टीयर हो गया, रन आउट हो गया, एक अलाइनमेंट से गड़बड़ हो गया तो ब्रेक काम नहीं करेंगे। दूसरा रहता है बेंट रियल एक्सल। इसके अंदर जो एक्सल है उसको खोलोगे, देखोगे हाँ एक्सल बेंड तो नहीं है, यदि एक्सल बेंड है तो प्रॉपर तरीके से ब्रेक काम नहीं करेंगे। इसके बाद एक्सेसिव प्लेन बेयरिंग ऑफ एक्सल। बेयरिंग और एक्सल के बीच में यदि गैप ज़्यादा है तो भी प्रॉपर तरीके से ब्रेक काम नहीं करेंगे और पहिया बबलिंग भी करेगा। इसके बाद रहता है बर्न आउट ब्रेक ड्रम कैम। ब्रेक कैम रहती है, यदि वो खराब हो गई उसकी वजह से भी ब्रेक प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेंगे। इसके बाद रहता है स्टिकी मूवमेंट ऑफ ब्रेक रोड। ब्रेक की जो रोड है, ये आपको जो दिख रहा है ये ब्रेक की रोड है, यदि वो स्टिक हो गई, जम गई, जाम हो गई तो ये काम करना बंद करेंगे। तो मैंने आपको बताया ब्रेकिंग सिस्टम के वजह से क्या क्या प्रॉब्लम आती है, उसका क्या समाधान रहता है। दो टाइप से प्रॉब्लम रहती है, एक पुअर ब्रेकिंग, एक स्पॉन्जी ब्रेकिंग। तो आज आपने बिल्कुल ध्यान से समझा होगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा होगा। यदि आपको मेरा अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो में प्रकाश कुमार सैनी। थैंक यू।